ऑलराइट, हेलो एंड वेलकम टू वन मोर एपिसोड ऑफ हेल्थ की बात अपोलो सेज हॉस्पिटल्स के साथ 92.7 बिग एफएम से. मैं हूँ पीहू एंड टुडे वी हैव डॉक्टर अरुण तिवारी, डीएम रूमेटोलॉजी अपोलो सेज हॉस्पिटल्स. वेलकम टू द शो डॉक्टर. थैंक यू वेरी मच पीहू जी. नमस्ते भोपाल एंड थैंक्स टू बिग एफएम and Apollo Sage Hospital for providing this opportunity. Absolutely. I guess this will be my next question कि आपको कैसा लग रहा है as a doctor कि हम एक ऐसा platform लेकर आए हैं जहाँ पर एक bridge create हो रहा है आपके और हमारे viewers के बीच में. This is very great actually. What happens is आजकल medical field इतना advanced हो रहा है कि मतलब मरीजों को पता ही नहीं होता है कि उनको कौन से specialist को जाके दिखाना है. Correct. तो these health talks are very important and I believe कि बहुत लोगों को इनसे सुन के इनसे benefit भी होता है. They will reach to the right specialist in right time. Absolutely. और आज हम जिस topic के बारे में बात करने वाले हैं, that is a tongue twister for me. So, what is rheumatology? आप please ये हमें बताएं और आपके department के बारे में बताएं. Okay. ये rheumatology जो शब्द है, this word comes from a Greek letter rheuma, that means flows. So, जब बहुत ही modern medicine जब evolve हो रही थी in the time of Hippocrates, rheuma means the disease which flows. So, इसका जो mostly diseases होती हैं, multi-system diseases होती हैं. That means they involve many organs. They are not limited to one organ. Okay. इनके जो manifestations होते हैं वो जिन्हें अपन साधारण भाषा में arthritis या गठिया कहते हैं. तो patient की presenting complaints रहती है joint pains, muscle pains, but these are multi-system autoimmune diseases. And इसका जो specialization होता है उसको अपन बोलते हैं DM in rheumatology and clinical immunology. क्योंकि ये जो बीमारियाँ होती हैं अपने ही स्वयं के रोग प्रतिरोधी तंत्र के अनियंत्रित संचलन से होती हैं. तो अपना ही इम्यून सिस्टम इतना एक्टिवेट हो जाता है कि वो खुद का ही दुश्मन बन जाता है. एंड दैट टारगेट्स द जॉइंट, स्किन, मसल्स, आईज, लंग, लीवर, नेम द ऑर्गन. एवरी ऑर्गन हैज एन ऑटोइम्यून डिजीज एंड दैट कम्स अंडर द अम्ब्रेला ऑफ रूमेटोलॉजी एंड क्लिनिकल इम्यूनोलॉजी. ओह माय गॉड, ये इतना कॉम्प्लिकेटेड अभी हमें साउंड कर रहा है, बट जब ये पूरा कॉन्वर्सेशन चलेगा तो आप भी थोड़ा थोड़ा समझने लगेंगे. आपके डिपार्टमेंट के बारे में बताइए, स्पेशली अपोलो सेज हॉस्पिटल में कितना वेल इक्विप्ड है. जी, टू हैव ए रूमेटोलॉजी डिपार्टमेंट इटसेल्फ इज़ अ यूनिक थिंग बिकॉज मध्य प्रदेश में इन पर्टिकुलरली देर आर वेरी फ्यू नंबर ऑफ क्वालिफाइड रूमेटोलॉजिस्ट. एंड यहाँ पे अब रूमेटोलॉजिस्ट इज ए डिपार्टमेंट जहाँ पे इट इज़ मोर ऑफ ए डॉक्टर अवेलेबल. Like you have an availability of a rheumatologist in the hospital, that itself is a very big thing. Mm-hmm. Because it's a clinical branch, more majority of diagnoses are made in the clinics while we are taking the history with the patient, we are examining the patient. That time we reach to our diagnosis. Laboratory and radiologically we get the supports and we have all the investigations targeting the autoimmune diseases. We have all the investigations in terms of radiology, MRI, CT scans to diagnose the rheumatological diseases appropriately, and we have all the other departments available. Why I'm saying so? Because we have like autoimmune disease limited to lung, and there is one autoimmune disease which is affecting many other organs. So we need to involve all the specialties, and we need to run in a harmony. So we all specialties augment each other, and mm-hmm. rheumatology being a multi-system speciality, we are not limited to one system, so we have all the doctors team together to help you out. Wonderful. So, आजकल कौन से common rheumatological problems हैं जो आप सबसे ज़्यादा observe कर रहे हैं, जो patients सबसे ज़्यादा आ रहे हैं आपके पास? जी, rheumatological issues को जैसे अपन हिंदी भाषा में बोलते हैं गठिया. Okay. जो mostly अपन patients की direct lining रहती है, उन्हें गठिया नाम देते हैं. पर जो गठिया एक नाम है, ये मतलब अपन सारी बीमारियों को एक साथ बोल देते हैं कि गठिया है. Okay. तो जो कॉमन प्रेजेंटिंग कंप्लेन होती है, जब पेशेंट डायरेक्ट वॉक इन आते हैं ओपीडी में, उनकी कंप्लेन रहती है कि उनको जोड़ों में दर्द, सूजन, ऐसा रहता है. और तो इससे सबसे कॉमन ऑटोइम्यून जो गठिया है वो है रूमेटॉइड आर्थराइटिस. और कई सारी ऐसी डिजीजेज होती हैं जो कुछ वायरल इन्फेक्शन के बाद के कॉम्प्लिकेशन होते हैं, जैसे कोविड के बाद में रहने वाला जोड़ों में दर्द है, या कुछ ऑटोइम्यून डिजीजेज होती हैं जो कुछ वायरल इन्फेक्शन के बाद ट्रिगर हो जाते हैं. तो ऐसे पेशेंट्स भी आते हैं, बट मोस्टली जो डायरेक्ट पेशेंट वॉक इन करते हैं, दे कम विद द कंप्लेंट्स ऑफ pains, aches and stiffness. तो अगर मैं बात करूँ कौन कौन से एडवांस ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं अपोलो सेज हॉस्पिटल्स में, जब भी हम बात करें रूमेटोलॉजिकल इश्यूज़ की तो? जी, रूमेटोलॉजिकल इश्यूज़ में इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव ए प्रिसाइज डायग्नोसिस कि मतलब कोई भी दवाई तभी काम करती है जब आपके गठिए का या रूमेटोलॉजिकल बीमारी का निदान अप्रोप्रिएट है. मीन्स यू नो ए प्रिसाइज डायग्नोसिस, देन ओनली योर थेरेपी इज गोइंग टू वर्क. तो अपने यहाँ पे डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं, अपने पास सारी फॉर्म ऑफ लेबोरेटरी सर्विसेज अवेलेबल हैं, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एक क्लिनिकल एग्जामिनेशन में हम समय देते हैं पेशेंट को. फर्स्ट विजिट पे मोस्टली 15 टू 20 मिनट्स का समय हर पेशेंट को देते हैं टू नो व्हाट टाइप ऑफ आर्थराइटिस दैट पेशेंट इज हैविंग.
उसके बाद में जब अपन उसका ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो ट्रीटमेंट डिपेंड्स ऑन विच टाइप ऑफ आर्थराइटिस इट इज. सम आर्थराइटिस जो होते हैं वो ऐसे होते हैं कि वो डीजनरेटिव हैं, जो एज के साथ में हो रहे हैं, जो सबको होते हैं. कुछ ऐसे होते हैं जो ऑटो इम्यून है, जो अपनी बॉडी की इम्यून सिस्टम की ओवर एक्टिविटीज है. तो इनमें जो अपन मेडिसिन देते हैं वो इम्यूनो सप्रेसेंट मेडिसिन होते हैं. और उनमें लास्ट 10 ईयर्स हैव बीन लाइक ए वेरी ड्रामेटिक इम्प्रूवमेंट और लाइक बहुत सारे एडवांसेस हैं. तो कई सारे बायोलॉजिकल मेडिसिन हैं जो जिन बीमारियों को पहले लाइलाज समझा जाता था कि भाई इनमें तो कुछ नहीं कर सकते, आपके तो ऐसा ही रहेगा या फिर मतलब इसका इलाज ही नहीं है. तो उनमें न्यू नोवल बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट्स भी हैं. So we start from the basic. If required, we go for the advanced therapy for the patient. If required, we have everything available, but as per the requirement, we cater to the patient. Wonderful. So, जाते जाते आपका क्या मैसेज रहेगा हमारे सभी व्यूअर्स के लिए, कौन कौन से फूड या लाइफ स्टाइल चेंजेस हैं जो आप रिकमेंड करना चाहेंगे टू स्टे हेल्दी? फूड एंड लाइफ स्टाइल चेंजेस इन पर्सपेक्टिव ऑफ रूमेटिक डिजीज. कई लोगों को ऐसा मिथ रहता है कि कुछ खा लेने से या कुछ खट्टा खा लेने से रूमेटिक डिजीजेज हो जाती है या गठिया होता है, तो ऐसा नहीं होता है. मेजोरिटी जो ऑटो इम्यून डिजीजेज हैं उनका खान पान से इतना कोई बहुत लेना देना नहीं रहता. लेकिन कुछ विशेष टाइप के आर्थराइटिस होते हैं, जैसे गाउट. तो गाउट एक टाइप का आर्थराइटिस है जो जेंट्स में कॉमनली होता है. ग्रेट टो या नीज में इसका आर्थराइटिस के एपिसोड्स रहते हैं. अगर इस टाइप का आर्थराइटिस है तो पर्टिकुलरली ऐसी डाइट नहीं लेनी चाहिए जो प्यूरिन रिच हो, जैसे कि सी फूड्स होते हैं या फिर बियर इनटेक, स्मोकिंग, इन चीज़ों से इनके अटैक्स प्रेसिपिटेट होते हैं. ओवरऑल इन जनरल स्मोकिंग को अवॉइड करना चाहिए, अल्कोहल को लिमिट करना चाहिए. वी शुड बी इन आइडियल वेट फॉर आर हाइट, क्योंकि अगर अपना वेट हाइट के हिसाब से ज़्यादा है तो अपने घुटने फूले, इन जोड़ों के अंदर डिजनरेटिव चेंजेस जो 80 साल में आने होते हैं वो 60 साल में आने लगते हैं. तो आर टारगेट शुड बी टू रिमेन एंड स्टे इन ए हेल्दी बॉडी, अडॉप्ट ए हेल्दी लाइफस्टाइल. नो स्पेसिफिक रिकमेंडेशंस फॉर मेजॉरिटी ऑफ ऑटोइम्यून डिजीज, जस्ट स्टे फिट, हेल्दी, ईट हेल्दी. डॉक्टर, आपने लाइफस्टाइल चेंजेस बताए और एडवांस ट्रीटमेंट्स बताए जो कि रूमेटोलॉजी में अवेलेबल हैं. सो मेरा अगला सवाल ये रहेगा कि कब किसी भी रूमेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना है? जी, ये बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने, क्योंकि क्या होता है कि अपने इंडियन सेटअप में कई बार कौन से डॉक्टर को कब दिखाना है ये अपने को पता ही नहीं होता. एंड बहुत सारे मरीज तो इतनी जगह भटक के आते हैं कि वो बताते हैं कि सर हमने तो ये 15-20 डॉक्टर को दिखा लिया पर मतलब कोई आराम ही नहीं लगा. तो कई बार, बहुत बार ऐसा होता है कि अपन सही जगह ही नहीं पहुँचते. तो रूमेटोलॉजिकल जो बीमारियाँ होती हैं उनके जो मुख्य लक्षण रहते हैं वो रहते हैं जोड़ों में दर्द, जकड़न और उनमें सूजन. तो ये जो लक्षण होते हैं अगर ये आपको हो रहे हैं तो आप डायरेक्टली रूमेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट कर सकते हैं. मोस्टली जो इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस होते हैं या फिर जिनके अंदर आर्थराइटिस जो अपन गठिए का एक टाइप होता है, उसमें अगर सुबह उठते ही जकड़न आपको रह रही है, अर्ली मॉर्निंग में स्टिफनेस रह रही है, ठंड के समय में स्टिफनेस रह रही है, तो ये प्रमुख लक्षण है जो कॉमन रूमेटोलॉजिकल बीमारियों में होता है. इसके अलावा कुछ ऑटोइम्यून बीमारियों के लक्षण ऐसे होते हैं कि बार बार मुंह में छाले होने लगते हैं, बाल एक साथ बहुत सारे झड़ने लगते हैं, या फिर स्किन जो होती है वो फोटो सेंसिटिव हो जाती है. मतलब जैसे ही आप धूप में जाते हो तो चेहरा एकदम चमक के लाल हो जाता है, या फिर वापस आने पे मतलब सन एक्सपोज पार्ट पूरी तरह टैन या ब्लैक हो जाते हैं. बहुत लंबा बुखार चल रहा हो, कई बार ऐसा हो कि एक महीने से बुखार नहीं टूट रहा, कोई इन्फेक्शन नहीं मिल रहा बॉडी के अंदर, तो समटाइम्स द कल्प्रिट इज आर ऑन इम्यूनिटी. अपनी खुद की इम्यूनिटी ही अपनी बॉडी को डैमेज कर रही है. कभी ऐसा हो रहा हो कि वेट एकदम से कम होता जा रहा है, 3 महीने कोई डायग्नोसिस नहीं बन रहा. सो कभी कुछ ऐसे भी केसेस होते हैं कि जिनमें डायग्नोसिस बाहर वाली चीज़ ना होके अंदर वाली चीज़ हो, एंड दैट देयर कम्स द रोल ऑफ रूमेटोलॉजी. कुछ बीमारियों के नाम भी मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी ऐसी बीमारियाँ रहती हैं जिनको रूमेटोलॉजिस्ट डील करते हैं. तो एक डिवीजन होता है आर्थराइटिस, मतलब कि जोड़ों में सूजन और दर्द. तो इसके अंदर जो कॉमन आर्थराइटिस होता है जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है या एज के साथ होने वाला होता है ऑस्टियोआर्थराइटिस. कुछ बीमारियाँ ऐसी होती है जो जेंट्स में आर्थराइटिस करती है स्पाइन में, मतलब बैक की जो अपनी बोन होती है उसमें आर्थराइटिस होती है, उनको ग्रुप को बोलते हैं स्पॉन्डाइलोआर्थराइटिस. कुछ ऐसी बीमारियाँ होती है जिनमें कुछ क्रिस्टल्स जोड़ों में डिपॉजिट होने से आर्थराइटिस होता है, जैसे गाउट. कुछ बीमारियाँ होती हैं जो मसल्स को प्रभावित करती हैं, जोड़ों को नहीं करती. तो जैसे कॉमन बीमारी होती है, लेडीज़ में कंप्लेन रहती है कि मेरा कभी ब्लाउज टाइट हो गया, कभी लूज हो गया, मैंने शीशे में देखा तो यहाँ तो पूरा हाथ ही ऊपर नहीं उठ रहा, ऐसी कंप्लेन्स रहती है. तो ऐसी कुछ इलनेस होती है फाइब्रोमायल्जिया या मायोसाइटिस, जिसके अंदर मसल्स के अंदर स्वेलिंग रहती है. कुछ ऐसी बीमारियाँ रहती हैं जो ऑर्गन लिमिटेड है, जैसे कि केवल आईज़ में रिकरेंट यूवीआइटिस हो रहा है, मतलब आईज़ में खुद से ही रेडनेस आ जाती है, या फिर फेफड़े सिकुड़ने लगे हैं जो अपने आप सिकुड़ने लग गए, लिवर डिजीज़ लेडीज़ में हो रही है. तो ऐसी कुछ कुछ बीमारियाँ रहती हैं जो ऑटो इम्यून मैनिफेस्टेशन ऑफ एन ऑर्गन रहती है.
तो ये सारी बीमारियों को रूमेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करना चाहिए। What an insightful conversation! और अगर आपका और भी कोई सवाल है, कोई कंफ्यूजन है, तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। That's all for today's health की बात अपोलो सेज हॉस्पिटल्स के साथ। This is me, Pinku, signing off. आप सुनते रहें 92.7 पिक FM, धुन बदल के तो देखो।